बच्चों में इस दवा का इस्तेमाल बहुत ही सावधानी से किया जाना चाहिए। अमेरिकन एकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स AAP के अनुसार 4 साल से छोटे बच्चों में डेक्स्ट्रोमेथोर्फन कफ सिरप नहीं देनी चाहिए। अगर 4 से 6 साल की उम्र के बच्चों को दी जा रही है तो केवल डॉक्टर की सलाह पर ही दी जाए। अगर 6 साल से ज्यादा उम्र के बच्चों में भी इस दवाई का यूज करना है तो बहुत ज्यादा जरूरी हो तो ही करें और सीमित समय के लिए ही करें। अगर इसे गलत मात्रा में या बिना किसी सलाह के लिया जाए तो इसके गंभीर दुष्परिणाम हो सकते हैं, जैसे बहुत ज्यादा नींद आना या सुस्ती रहना, उल्टी या जी मिचलाना, चक्कर आना, बेचैनी या भ्रम जैसी स्थिति हो जाना और बहुत ज्यादा मात्रा में लेने पर सांस की तकलीफ, बेहोशी या रेस्पिरेटरी डिप्रेशन भी हो सकता है। रेस्पिरेटरी डिप्रेशन का मतलब है कि सांस की गतिविधियां रुक जाएं, जिससे व्यक्ति की जान भी जा सकती है। याद रखें, डेक्स्ट्रोमेथोर्फन एक सेंट्रली एक्टिंग ड्रग है, मतलब यह हमारे मस्तिष्क पर कार्य करती है, इसलिए इसकी ज्यादा डोज लेने पर यह जानलेवा हो सकती है।